बिना चीनी की चाय पी है, कैसी लगती है? वैसे ही आपकी वीडियो लगती है बिना साउंड इफेक्ट के। अगर आप लोगों को बिल्कुल फ्री में साउंड इफेक्ट यूज करने हैं तो आ जाओ, बता दूंगा। उससे पहले वीडियो को सेव कर लो और भाई अपने एडिटर दोस्त को शेयर कर दो। सिंपली आपको कैपकट के अंदर आ जाना है। कैपकट के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको ऑडियो का ऑप्शन दिखेगा। ऑडियो पर टैप करके यहाँ पर आपको साउंड्स में आ जाना है। साउंड्स में आने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड्स मिल जाएगा। आपको फिर भी नहीं मिल रहे तो मेरे को कमेंट कर दो साउंड, मैं आपको भेज दूंगा। और ऐसी और टिप्स जानने के लिए मेरे को फॉलो जरूर कर लो।